बड़ी खबर कैमूर से आ रही है, जहां एक शिक्षक का क्लासरूम में बच्चों को पढ़ाते हुए क्लासरूम में सोने का वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है, जो कि बिहार की शिक्षा व्यवस्था को मुंह चिढ़ाते दिख रहा है। ऐसे में बच्चों के भविष्य के साथ यह खिलवाड़ नहीं तो और क्या है। मामला मोहनिया प्रखंड के छोटका सागर गांव के प्राथमिक विद्यालय का है, जहां एक तरफ बिहार सरकार शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए लाखों रुपए खर्च करके गांव-गांव में विद्यालय बनवा रहा है, ताकि बिहार का हर बच्चा शिक्षित हो, ताकि हमारा बिहार आगे बढ़ सके। जिसके लिए शिक्षकों को भी काफी अच्छी खासी वेतन देकर स्कूलों में अच्छा शिक्षा देने का उम्मीद रखा जा रहा है। लेकिन शिक्षक साहब लोग केवल वेतन लेने के लिए जागते हैं और पढ़ाते समय स्कूल में ही खर्राटे मारते हैं। मोहनिया प्रखंड के छोटकी सगरा गांव के प्राथमिक विद्यालय के शिक्षक शाहिद अंसारी बताया गया है। इस मामले से वहां गांव के ग्रामीणों में भी गुस्सा देखने को मिल रहा है। वहीं ग्रामीणों का कहना है कि हम लोग बच्चों को अच्छा शिक्षा पाने के लिए विद्यालय में भेजते हैं, और जब शिक्षक ही सोकर पढ़ाई कराता है तो बच्चे कैसे पढ़ सकेंगे और कैसे आगे बढ़ सकेंगे। यह बिहार की शिक्षा व्यवस्था को बहुत बड़ा लापरवाही माना जाएगा। मोहनिया प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी धीरेन्द्र कुमार ने बताया कि छोटका सगरा गांव में एक शिक्षक का क्लासरूम में सोने का वीडियो वायरल हो रहा है, जो शिक्षक शाहिद अंसारी प्राथमिक विद्यालय का है। इस मामले पर उनसे स्पष्टीकरण मांगा जाएगा, उसके बाद उचित कार्यवाही किया जाएगा। बेतिया से विवेक की रिपोर्ट। सर, पूरा मामला ये है कि हमारे पंचायत में जो मास्टर हैं सो रहे हैं, स्कूल में पढ़ाते हैं, शाहिद अंसारी। वो हमारे पंचायत के छोटका सगरा ग्राम का है लड़का, जो कि वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। क्या नाम है स्कूल का? उसका प्राथमिक विद्यालय छोटका सगरा, कठेज पंचायत। कठेज पंचायत का मामला है? जी सर। अच्छा, ठीक है, हम बोल देते हैं। प्रखंड ये मोहनिया प्रखंड में ये प्राथमिक विद्यालय छोटका सगरा के संज्ञान में मामला आया है शाहिद अंसारी का, और उस पर मैं उचित कार्रवाई और करने जा रहा हूँ। स्पष्टीकरण किया जाएगा सर? हाँ, उस पर स्पष्टीकरण किया जाएगा।